जय श्री अम्बे माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे नए वीडियो में। आज हम आपको बताएंगे कि महादेव का बटुक भैरव अवतार क्यों लेना पड़ा, किस वजह से महादेव ने लिया छोटे बालक का अवतार। तो चलिए हम आपको संपूर्ण जानकारी विस्तार से बताते हैं। एक दिन माता पार्वती ने भगवान शिव से संसार के सबसे सुंदर उद्यान में घूमने का आग्रह किया। तब माता पार्वती की इच्छा पूर्ति के लिए भगवान शिव जी ने उन्हें वहाँ नंदनवन में माँ पार्वती को एक कल्प वृक्ष नामक वृक्ष बहुत पसंद आ गया। कल्प वृक्ष सभी मनोकामनाएं पूर्ण करने वाला वृक्ष है। एक दिन माता अकेले ही अपने उद्यान में सैर कर रही थी, क्योंकि भगवान भोलेनाथ अपने ध्यान में लीन थे। माता को अकेलापन महसूस होने लगा, इसलिए अपना अकेलापन दूर करने के लिए उन्होंने एक पुत्री की इच्छा व्यक्त की। तभी माता को कल्प वृक्ष का ध्यान आया, जिसके पश्चात माता कल्प वृक्ष के पास गई और वहां जाकर माता ने मिट्टी से एक छोटी सुंदर कन्या की मूर्ति बनाई और कल्प वृक्ष को मूर्ति से एक बच्ची बनाई। ऐसी मनोकामना करी, क्योंकि कल्प वृक्ष मनोकामना पूर्ति करने वाला वृक्ष था, इसलिए उसने तुरंत ही माता की इच्छा पूरी कर दी, जिसके फल स्वरूप उन्होंने एक सुंदर कन्या मिली, जिसका नाम उन्होंने अशोक सुंदरी रखा। माता पार्वती अपनी पुत्री को प्राप्त कर बहुत ही प्रसन्न थी, इसलिए माता ने अशोक सुंदरी को यह वरदान दिया था कि उसका विवाह देवराज इंद्रजीत ने शक्तिशाली युवक से होगा। अशोक सुंदरी का विवाह चंद्रवंशीय ययाति के पौत्र नहुष के साथ होना तय था। एक बार अशोक सुंदरी अपनी सखियों के संग नंदनवन में विचरण कर रही थी। तभी वहां हुंड नामक एक राक्षस आया। वह अशोक सुंदरी की सुंदरता से इतना मोहित हो गया कि उससे विवाह करने का प्रस्ताव रख दिया। यह राक्षस बड़ा ही बदतमीज और खराब विचारों और बहुत ही क्रूर राक्षस था। तब अशोक सुंदरी ने उसे भविष्य में उसके पूर्ण नियत विवाह के संदर्भ में बताया। यह सुनकर हुंड क्रोधित हो उठा और उसने कहा कि वह नहुष का वध करके उससे विवाह करेगा। राक्षस की दृढ़ता देखकर अशोक सुंदरी ने उसे श्राप दिया कि उसकी मृत्यु उसके पति के हाथों ही होगी। तब उस दुष्ट राक्षस ने नहुष को ढूंढ निकाला और उसका अपहरण कर लिया। जिस समय हुंड ने नहुष को अगवा किया था, उस वक्त वह बालक थे। राक्षस की एक दासी ने किसी तरह राजकुमार को बचाया और ऋषि वशिष्ठ के आश्रम में ले आई, जहां उनका पालन पोषण हुआ। एक बार हुंड को पता चला कि नहुष गुरु वशिष्ठ के आश्रम में है। तब उसने वहां अपनी सेना के साथ वहां आश्रम पर हमला कर दिया। उस समय आश्रम में अशोक सुंदरी नहुष को मिलने के लिए वहां गई थी। ये देखकर हुंड ने दोनों को मारने का सोचा और सारे आश्रम को नष्ट करके जलाने लगा और अशोक सुंदरी और नहुष पर जानलेवा प्रहार किया। तब अशोक सुंदरी बहुत डर गई और महादेव और माँ पार्वती को बुलाने लगी। तब महादेव घोर ध्यान में लीन थे। तब उसकी पुकार माँ पार्वती ने सुन ली। अगर बच्चे बुलाए और माता न आए, ऐसा हो ही नहीं सकता है। यह सब देखकर माता बहुत क्रोधित हुई और माँ काली का रूप ले लिया। तो आगे की कहानी हम वीडियो के द्वारा देखते हैं।
उसका कारण मैं समझता हूं पार्वती। धैर्य रखो। उन को उसके दुष्कृत्य का दंड अवश्य मिलेगा। देखो पार्वती, तुम्हारी पुत्री सुरक्षित है, किंतु राक्षसों के आक्रमण के कारण वो अत्यंत भयभीत है। इस समय उसे अपनी मां की आवश्यकता है। मैं अपने पुत्र के हित के लिए शांत बुलाऊंगा और संसार के हित के लिए तुम्हें शांत होना ही होगा। संसार का हित, संसार का हित, संसार का हित। संसार के हित के लिए बारंबार उसी की ममता बलि चढ़ती आई है। वो संसार का हित ही तो था कामदेव का आना। महादेव की समाधि भंग करना, भस्म किया कामदेव को महादेव ने। और श्राप, कभी अपनी कोख से संतान को जन्म न दे पाने का श्राप किसे मिला? पार्वती को। उस समय रति को शांत क्यों नहीं किया गया? क्यों नहीं रोका गया उसे श्राप देने से? हित अहित का प्रश्न क्यों नहीं उठा था उस समय? संसार के हित के लिए उसे कार्तिकेय से दूर होना पड़ा, फिर अशोक सुंदरी से, और गणेश का शीश काट दिया गया, वो भी संसार के हित के लिए। कितनी बार इस संसार के हित के लिए उसका अपना संसार उजड़ता रहा और वो सहती रही, किंतु अब और नहीं। इस बार प्रश्न उसकी संतान की सुरक्षा का है। इस बार वो अपनी ममता की बलि नहीं चढ़ने देगी, नहीं आहत होने देगी अपने आप को। विनाश करेगी दुष्टों का। इस बात से रोकना संभव है।
अंततः महादेव के मुख पर मुस्कान आ ही गई। देवी, ये महादेव ही हैं। इन्होंने आपको शांत करने हेतु ये रूप धारण किया। आज से महादेव का ये रूप बटुक अवतार कहा जाएगा। और भक्तगण इन्हें क्षेत्रपाल के रूप में पूजेंगे। अशिष्टता को रोकने का दायित्व परमेश्वरी का होता है, जिसे पूर्ण करने के लिए उन्हें बालक रूपी परमेश्वर को अपने स्पर्श और अपनी करुणा से शांत करना ही था। इसीलिए काली को शांत होकर अपने मूल स्वरूप में लौटकर आना ही पड़ा। तो कैसे लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना और कमेंट में जय काल भैरव दादा लिखना। तो मिलते हैं ऐसी नई अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जय श्री राम, हर हर महादेव।